हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए मिनी वायरलेस कीबोर्ड लेके आ चुका हूँ विद माउस। तो अभी इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखते हैं इसके बॉक्स में हमें क्या क्या चीजें देखने को मिलती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और फॉलो करना, लाइक करना मत भूलिएगा। फिर आगे लीजिए।